आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बैंगन की ऐसी चटपटी रेसिपी, वो भी सिंपल एंड क्विक तरीके से। उसके लिए आप बैंगन और प्याज को अच्छे से वॉश कर लें। फिर बैंगन और प्याज में मैं जिस तरीके से कट लगा रही हूँ आप भी उस तरीके से लगा लीजिए। फिर पेस्ट तैयार करेंगे जिसके लिए हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और अमचूर पाउडर लेंगे और पानी डालकर एक थिक सा पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए जिस तरीके से मैंने बनाया है। फिर बैंगन और प्याज में उस पेस्ट को लगा देंगे। फिर कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे और जो बैंगन है ना उनको डाल के 5 से 7 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे पका लेंगे। ऐड कर देंगे प्याज और जो पेस्ट बच गया था उसमें पानी डालकर उस पेस्ट को भी डाल देंगे और ढककर पका लेंगे 5 से 7 मिनट लो फ्लेम पर। जब सब्जी हमारी अच्छे से पक जाए फिर गार्निश करेंगे हरे धनिया से। देखिए बनके तैयार है। वीडियो अच्छी लगी लाइक